जी जनाब, ये है जी सेंट्रो गाड़ी का व्हील, बैक व्हील जो है ये मैं खोल रहा था, फिर मुझे याद आया, मैंने कहा यार मैं साथ ही वीडियो बना लेता हूँ। तो मैंने 2 नट खोल लिए थे, 2 अभी मैंने नहीं खोले, सिर्फ लूज़ किए थे, वही मैंने दोबारा अपनी जगह पे वापस टाइट कर दिए। इसमें मसला क्या आ रहा है ये देखें कितना व्हील हिल रहा है, ये देखें, यहाँ से देखें। ठीक है, इसके अंदर हालांकि बैरिंग नए डले थे, हम इसको चेक करेंगे इसके अंदर मसला क्या है। अभी मैं इसको खोल रहा हूँ, मेरे साथ रहिएगा कि मैं अभी इसके नट खोल रहा हूँ। ये नट खोल लिए, व्हील आ गया बाहर। अब इस व्हील को मैं एहतियातन इस गाड़ी के नीचे रख दूंगा। ताकि खुदा ना खासा गाड़ी का जैक अगर ये मसला हो तो गाड़ी सेव हो जाए, ख़राब ना हो। अभी हम लोग सबसे पहले ये टिक्की खोलेंगे, ये वाली टिक्की को। अजान हो रही है, बस मैं भी खामोशी से वीडियो बनाऊंगा। जी तो जनाब, मैंने ये निकाल लिया है। इसके बैरिंग का इशू आ रहा है क्योंकि मैंने जो इसके पीछे जो स्पेसर रखी गई थी वो स्पेसर भी कटी हुई है, और मुझे लग रहा है कि वो स्पेसर का ही मसला है ज़्यादा, और कोई मसला नहीं है। क्योंकि बैरिंग को भी इतना टाइम नहीं हुआ कि जो बैरिंग हमारा ख़राब हो गया हो, और ये गाड़ी चलती नहीं है। ये गाड़ी 2 महीने बाद, कभी महीने बाद, कभी 2 महीने बाद ये निकलती है थोड़ी देर के तरह। 25 किलोमीटर चलती है, 30 किलोमीटर चलती है, या 40 किलोमीटर चलती है, फिर वापस आ जाती है। अदरवाइज़ ये नहीं चलती इतनी गाड़ी। तो जाती है तो 6 महीने बाद कभी लाहौर निकल जाएगी, मतलब कि 6 महीने बाद जाके कोई इसका 400-500 किलोमीटर का सफ़र तो होता है। तो इसके बैरिंग अभी न्यू ही थे, तो इसीलिए हम इस बैरिंग को नहीं छेड़ेंगे। ठीक है, इसे सिर्फ ग्रीसिंग कर देंगे, हम इसको करेंगे सिर्फ ग्रीसिंग। ओके, इसको हम लोग करेंगे साफ़ करके इस पर न्यू ग्रीसिंग करेंगे। ओके, क्योंकि इसकी गोलियां मैंने चेक कर ली हैं सारी, कोई भी गोली ऐसी नहीं है। ये आपको नज़र आ रहा होगा इसके अंदर, जो इसके अंदर बैरिंग में जो ये पिन बैरिंग इसे कहते हैं ना, ये पिन वाला बैरिंग होता है। तो इसके अंदर बारीक बारीक पिनें होती हैं। ठीक है, और ये आपको नज़र आ रहा है इधर। ठीक है, ये इसके अंदर पिनें होती हैं। अब मैं क्या करूँगा, इसके अंदर जो बैरिंग है, इस बैरिंग का जो दूसरा हिस्सा है, अलग अलग हिस्से होते हैं ना इसके, इसको मैं निकालूंगा। ये मैंने निकाला, ये है जी दूसरा हिस्सा, ये मैंने कपड़े से पकड़ा है, ये है। ठीक है, इसको मैं साफ़ कर लेता हूँ। 100% उसी वाशल का ही मसला था, क्योंकि इसकी जो वाशल है ना वो जेन्युइन नहीं है। तो मैं इसकी वो वाशल जो है ना जेन्युइन लगाऊंगा, मार्केट से ला के जेन्युइन लगाऊंगा। इसकी अच्छी वाशल लेके आऊँगा, कट वाली वाशल होती है नकी वाली, वो मैं ला के लगाऊँगा। प्रॉपर काम इसका करूँगा ताकि इसको दोबारा ये मसला ना हो। इसको मैंने क्लीन कर लिया है। ठीक है, ये देखें, इसकी भी सारी की सारी गोलियां सही हैं। ये सारी पिनें इसकी ठीक है। कोई अगर पिन कटी हुई होती ना तो मैं लाजमी उसको बैरिंग को चेंज कर लेता, या उसमें स्पेस होती या हिलना होता, जो भी है। लेकिन ये कुछ भी नहीं है, इसका
इसका मसला ही वही था कि उसकी वाशर जो है ना ख़त्म हो गई थी, फिर वो नट लूज़ हो गया। जब वाशर ख़त्म होगी तो नट लूज़ हो गया। वाशर जो ख़त्म हुई है मैं आपको बताता हूँ। ये वाशर थी, ये वाली वाशर थी। ये देखें क्या हालत हुई है वाशर की। इसी वजह से ना वो उसके बीच में जगह बन गई, ये वाशर घिस गई है। कहीं व्हील के साथ चलती रही है, व्हील के साथ चलनी नहीं चाहिए ना। और ये हमारा बैरिंग, मैंने इसको चेक किया, बिल्कुल ठीक है, कोई इसमें प्ले नहीं है। ये हमारा बैरिंग बिल्कुल ओके है। इसमें थोड़ी सी प्ले है लेकिन वो भी ख़त्म हो जाएगी, लेकिन ये प्ले नहीं है, ये बिल्कुल ठीक है, ऐसे ही होता है। ये बैरिंग निकाला है मैंने, बड़ा वाला वायर, ठीक है। और इसको मैं चेक करता हूँ, ये ठीक है, बिल्कुल ओके राइट है, ये ठीक है। ये इसको मैं ग्रीसिंग करूँगा, बाकी सब ओके है। जी ये देखें जनाब, मैंने इसकी सफाई करके, इसको सही तरह वॉश करके, उसके बाद मैंने इसकी गोलियां सही तरह बिल्कुल फ्री करके, नरम सी करके, इसके मैंने दोबारा ग्रीस लगाई है। और इसको भी मैंने अंदर से ऐसे किया है, साफ़ करके मैंने ग्रीस लगाई है। सिर्फ वो मसला उसका वॉशर का ही था, ठीक है, वो वॉशर सही नहीं थी, ठीक है। अब हम लोग इसकी फ़िटिंग करेंगे, वॉशर अच्छी लगाएंगे, फिर हम आपको साथ बताएंगे। देखिए कितनी प्यारी फिटिंग होगी। इसके अंदर मामूली सी हल्की सी प्ले होनी चाहिए, ना होने के बराबर, जो व्हील चले बस, अदरवाइज में इतनी बड़ी प्ले नहीं होनी चाहिए। ये गाड़ी गूंज रही थी, गूं की आवाज़ कर रही थी, क्योंकि बहुत ज़्यादा प्ले आ गई थी, ठीक है। साथ रहिएगा वीडियो में, देखिएगा आपको एक चीज़ बताऊंगा जी। ये देखें, ये मैंने इसको अंदर ग्रीस भी लगा दी है, इसके अंदर भी ग्रीस लगा दी है, ये देखें, ओके। और अब मैं इसको लगाऊंगा, हल्का हल्का घुमाऊंगा इसको। जब ये सेंटर बिल्कुल सही तरह लगेगा, अगला वाला बैरिंग भी लगेगा, तो बिल्कुल अपनी पोजीशन पे आ जाएगी। ये देखिएगा आप जनाब, ये मैंने इसके अंदर देखें एक वाशल नई लगा के ना इसके अंदर, और मैंने ऊपर नट लगा के, ये देखें मैंने ये पिन लगा दी है, ठीक है। ये हमारी ये जो जगह है, ये देखें। अब मैं इसको हिला रहा हूँ, ये देखें कोई नहीं हिल रहा, ये आगे पीछे कोई मूवमेंट नहीं है, देखें बिल्कुल अपनी जगह परफेक्ट हो गया। बैरिंग वही था, मैंने सिर्फ बैरिंग को साफ़ किया है, क्लीन करके, सिर्फ वाशर को मैंने ठीक किया है। वाशर ठीक नहीं थी और बैरिंग मेरा बिल्कुल ठीक था, ठीक है। ये मेरा ठीक हो गया, कोई आवाज़ नहीं। और इस तरह की प्ले थी, ऐसे की प्ले थी, वो प्ले ख़त्म हो गई, ठीक है। अब मैं लगाऊंगा व्हील। जी ये मैं लगा रहा हूँ व्हील। चारों काबले जो नट हैं वो आपने लगा लेने हैं, लेकिन जो टाइट करना है ना, वो आपने ऑपोजिट टाइट करना है। पहले ये दो या पहले ये दो, ठीक है, इस तरीके से करना है। पहले आपने चारों नट लगा लेने हैं। ये देखें व्हील बिल्कुल स्मूथली घूम रहा है, ओके। और इस तरह की कोई प्ले नहीं है इसके अंदर, ओके। मैंने ये टाइट कर लिया जितना टाइट होना था। अब मैं इसको जैक से नीचे उतारूंगा और हैंड ब्रेक खींचूंगा, फिर मैं बकाया टाइट करूंगा इसको। जी ये हमारा व्हील टाइट हो चुका है, ठीक है। अपना ख्याल रखिएगा। बहुत ही छोटा सा मैंने ये एक काम था जो मैंने आप लोगों को बताया, कि जो आप लोग खुद भी कर सकते हैं, कि मैंने व्हील खोला, व्हील खोल के मैंने ये टिक्की बाहर निकाली। टिक्की ऐसे भी मैं बाहर निकाल सकता, मैं पूरा व्हील ऐसे भी निकाल सकता था बाहर। इसको अगर टिक्की खोलो तो आराम से भी, लेकिन मैंने कहा यार चलो तसल्ली से काम हो जाएगा, सारा सफाई भी कर लूँगा, और इसलिए मैंने हब को भी उतारा, ठीक है। और अंदर बैरिंग का कोई मसला नहीं था। बैरिंग मुझे पता था कि मेरे बैरिंग को इतना अर्सा नहीं हुआ, बस ग्रीसिंग की है, बैरिंग साफ़ किया है। और उसके बाद मैंने वाशल जो है ख़राब हो गई थी, वो वाशल ना व्हील के साथ चलना शुरू हो गई थी, वो वाशल ख़राब हो गई थी, उसके अंदर प्रॉब्लम आ गई थी एक, वो मैंने ठीक किया और मामला ठीक हो गया। अल्लाह का लाख शुक्र है, बेहतरीन हो गया। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाजमी लाइक कीजिएगा, लाजमी आगे लोगों तक शेयर कीजिएगा, और कमेंट लाजमी कर दीजिएगा। आपकी गाड़ी का कोई मसला है, कोई व्हीलों का, तो मुझे लाजमी बताइएगा। कोई भी मसला हो गाड़ी का, मुझे लाजमी शेयर कीजिएगा मेरे साथ, कमेंट बॉक्स में बताइएगा। इंशाल्लाह आपके साथ फुल ताउन करूँगा, जितना कोऑपरेट हो सका मैं कोऑपरेट करूँगा, ठीक है। अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज़।